छुट्टी हो चुकी है। ये देखो इस बारिश पड़ रही है, दिख रहा है तेरे शहर का मौसम। मेरा दोस्त मस्त हो रखा है। वेदर रात के टाइम बारिश हो रही है। ये रही तुम्हारे भाई की दुकान जहाँ पर करता है तुम्हारा भाई काम। चलो मिलते हैं गाइस। वो चिल्ला रहा है एक छत पे से। चलो गाइस देखो गाइस बारिश हो रही है, तुम्हारा भाई फिर ब्लॉग बना रहा है गाइस बारिश में। ये दोस्त लोग जा रहे हैं गाइस, ये छुट्टी हो चुकी है, चलते हैं गाइस घर को। ये चेक करो गाइस तुम्हारा मेरे भाई के मित्र ने ये देखो क्या लगाया है, एग्जॉस्ट लगाया, एसटी का एग्जॉस्ट लगाया भाई। दिखा दे साउंड साउंड, रैप कर रैप, बहुत ही खतरनाक है गाइस। चल चल रहे फिर घर को। ये तुम लोग रुकोगे अभी, रुकोगे तुम अभी? मैं क्या रुकोगे अभी? वो तुमने कपड़ा और रखा था ना, कपड़ा देना है इसमें, है कपड़ा कहाँ गया तेरा? रुमाल तूने धोया नहीं अभी तक? धो लेता इसको। सफाई होती है। हट बैंड जो रेता रेता है इसमें यार, तू कपड़ा मार यार इसमें अपना। कपड़ा होना भी चाहिए मेरी बाइक करना भी। और रेता रहने दे, मैं तुम्हारे बहन से रेता पूरा गैराज पे आ जाएगा। रेता ही रेता होगा गैराज, वो तो सारा रेता होगा, सीट पूरा रेता रेता होगा। हाँ क्या बोल रहा है? हाँ हेलो गाइस, चल चला खटारा नहीं है, निकलवा ली बाइक है, खटारा नहीं है। ओस जम जा रही है इसके अंदर वाली।
काटता दसा नहीं आजा तेरी ब्लॉग की वीडियो और भाई बारिश ही हाँ, लोग हैं भाई यार। जीवा बढ़िया भाई बारिश पूरे कपड़े गिल्ले हो गए बाबा दा बाबे ने फोन दे थोड़ा टेंशन में फोन खराब हो गया नवा आ जाऊंगा ले अब सारा यूट्यूब से पैसे आने लग गए अगले को इतना सच नहीं बोल रहा था 2.5 लाख रुपए दिन का आता है कम है, वो भी कम है। अब एक ही दिन थोड़ा ना जो सौरभ जोशी बन जाएगा सही बात है दादी देखो ना, दादी देखो ना। तो भी यहाँ पे किसी को पकड़ ले अम्मा अम्मा ये देखो गैस्ट्रिक का पता नहीं रहा। गैस्ट्रिक इधर पेस्ट्री हो गई, मिला वो भी नहीं मिला, वो भी नहीं मिला, वो भी नहीं मिला। बाबू दोनों ब्लॉग ऑन रखा हुआ है ये कभी गांजा गुंजा करने लग जाएंगे सब चल मैं चलता हूँ यार घर हैं जय शंकर जी लोगों इनको तूने भक्तों वाला तोड़ने पा के रखा है गाड़ा गड्डी के अंदर तुम्हारा भक्तों वाला थोड़ा सा परना है परना मंदिर मुझे